यह गाय बहुत मेहनती है, दिन भर खनती रहती है और एक बड़ा सा तालाब खनती है और उसमें पानी डालती हैं और उसमें बहुत सारी मछलियाँ छोड़ती हैं। धीरे धीरे मछलियाँ बड़ी होती चली जाती हैं। लेकिन एक दिन एक हरामी भालू तालाब के पास आता है और तालाब में घुसकर मछलियाँ पकड़कर खाने लगता है। तभी गाय देखती है और भालू के पास आती है। भालू ताकतवर होने के कारण गाय को पकड़कर जमीन पर पटक देता है। गाय तुरंत पुलिस स्टेशन फोन करके पुलिस बुलाती है। पुलिस आती है। गाय रोते हुए पुलिस को सारी बात बताती है। पुलिस गाय की बात मान लेते हैं और भालू को हथकड़ी पहनाकर जेल ले जाते हैं। ये क्या आपने इस गाय के लिए अभी तक एक लाइक नहीं किया?